कामरे अनियमितता हेउथिबा अभियोग करिबार समिति सभ्यंकु आक्रमण। एमिति एक घटना देखिबाकु मिलिछि बालेश्वर जिला खैरा ब्लॉक झिंगिरिया पंचायत रे। सूचना मुताबक महात्मा गांधी जातीय ग्रामीण निश्चित योजना रे 3टी रास्ता काम हेउथिला, किंतु रास्ता काम अति निम्न मानर होइथिबा नै ग्रामवासी स्थानीय समिति सभ्य कैलाश माझी को एक लिखित अभियोग करथिले। एने श्रीजुक्त माझी बालेश्वर दुर्नीति निवारण एसपी को एक लिखित अभियोग करबा सह 10 तारिख रे एक सांबादिक सम्मेलन करथिले। श्री माझी बाइक जोगे ब्लॉक कार्यालय को जीवा समय रे पतिराजपुर बड़ंबा मंदिर निकट रे 8 जन व्यक्ति तांकु अटकाई काम विषय रे पचरा उच्चारा करबा सह बाइक चाबी छड़ाई नै तांकु गाँ निकट रे थिबा एक लक्ष्मी मंदिर निकट को जीवा पाई कहिले। श्रीजुक्त माझी एथिरे राजी न हेबारु तांकु गाली गुलोज करबा सह माड़ मारिथिले। एने श्रीजुक्त माझी खैरा थाना रे एक लिखित अभियोग करथिले। बालेश्वरु प्रदीप बेरा, कोणार्क न्यूज।